देखो, जब एक हॉट एयर बैलून जमीन पर लैंडिंग करता है तो उसमें ब्रेक लगाना सबसे मुश्किल और खतरनाक काम होता है, क्योंकि इसमें ब्रेक लगाते समय ये जमीन पर कुछ इस तरह घसीटने लगता है जिससे इसके अंदर बैठे लोगों को जोरदार झटके लगते हैं। कई बार तो ये तब रुकता है जब इसे 5-6 लोग मिलकर पकड़ते हैं। इन हॉट एयर बैलून में ब्रेक ऐसे ही नहीं लगते, बल्कि सबसे पहले इसे जमीन पर लाने के लिए इसमें लगी आग को बुझाया जाता है। उसके बाद इसके आगे लगी रस्सी को तेजी से खींचा जाता है, जिससे बैलून के अंदर की सारी गर्म हवा ऊपर से बाहर निकल जाती है और बैलून धीरे धीरे जमीन पर आकर